दोस्तों सिटी केबल पे मैं आपका गत्रुघ्न सिन्हा आपका स्वागत करता हूँ। खेला शुरू करते हैं कै भाई करोड़पति और हमारे साथ खेला खेले के खातिर हॉट सीट पे है बॉलीवुड के मशहूर अदाकार ऋतिक रोशन और डायरेक्टर आशुतोष गोवारिकर। खेला की मेन एक्सपर्ट है पूजा हेगड़े और फालतू की एक्सपर्ट है रिंकू भाभी। तो खेल शुरू करने से पहले खेल के रूल बता दूं, खेल के बीच में कोई जूते नहीं उतारेगा और हमारे गेस्ट के खेल में हेल्प करने के लिए 8-10 लाइफ लाइन है। आपको जरूरत पड़ेगी और मंगा लेंगे। खेला शुरू करते हैं। हाँ, हमारे लिए क्या है? एक बात कान खोल के सुन लो। आओ क्या? और हम सिर थोड़ी खोल के सुनेंगे। ये क्या है? कान खोल के सुन लो। बकवास। अगर हमारे अलावा तुमने बकवास की हाँ। तो ऐसे ऐसे करूंगा तुम्हारे कान के पास आके। गुदगुदी होगा, नहीं करवाएंगे ऐसे ऐसे। क्यों करवाएंगे? तो पहला सवाल 1 लाख रुपए के लिए ऋतिक रोशन के लिए, जिन्होंने अभी अभी ताजा ताजा मोहनजोदारो में पूजा को किस किया है। तो पहला सवाल आपसे ये है, किस करने के लिए क्या जरूरी है? इंग्लिश में बता देता हूं। What is the important for the चुंबन? और आपके ऑप्शन आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर ये रहे। ऑप्शन ए अंधेरा, ऑप्शन बी नियत, ऑप्शन सी मौका या फिर ऑप्शन डी पॉलिटिकल प्रेशर। ए गत्रुघ्न, इसमें सही ऑप्शन तो है ही नहीं। तबेला। तेरी भैंस का गोबर। तबेला पूछोगे नहीं, सही ऑप्शन क्यों है? किस लिए है? क्योंकि जो हमारे हस्बैंड है हमको तबेला में बुला के ही किस करते हैं, तो वो ऑप्शन नहीं होगा तो फिर कैसे होगा? तेरी बहन का भतीजा। हाँ, क्या जवाब क्या? जी, आपको क्या लगता है किस करने के लिए क्या जरूरी? अंधेरा, नियत, मौका या पॉलिटिकल प्रेशर? पॉलिटिकल प्रेशर तो नहीं, डायरेक्टोरियल प्रेशर। डायरेक्टोरियल प्रेशर। डिप्लोमेटिक आंसर। वाह। दिस डायरेक्टर प्रेशर। या डायरेक्टोरियल प्रेशर। लेकिन मैं फिर भी अपने एक्सपर्ट की राय लेना चाहूंगा। तो मिस पूजा, आप बताइए, फिर आपके जवाब के हिसाब से मैं सोचूंगा मुझे क्या करना है। प्रोड्यूसर प्रेशर। प्रोड्यूसर प्रेशर, इधर डायरेक्टर प्रेशर। ऑल बैलेंस्ड। प्रोड्यूसर प्रेशर। तो इन दोनों के जवाब से ये मुखलात निकलती है कि जवानी का कोई प्रेशर नहीं। अगला सवाल मिस्टर आशुतोष गोवारिकर के लिए पूरे 5 लाख रुपए के लिए। हिस्ट्री का सवाल है जी। सोच समझ के बताइएगा जी। कि जो फ्राइडे होता है, फ्राइडे में डे कितना फ्राई होता है? आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए 1 किलो, ऑप्शन बी 2 किलो, ऑप्शन सी 3 किलोमीटर, ऑप्शन डी इतना। आई थिंक मैं फोन फ्रेंड लूंगा। एक बात मैं कहना चाहूंगा, आप फोन यहाँ पे है। फोन फ्रेंड आप सिर्फ हमारे फ्रेंड को फोन कर सकते हैं। ओके। बिकॉज हमारे पास 1 सेकंड। पिंटू कॉल मी बैक। पिंटू। अच्छा है। पिंटू, पिन 1 कहाँ है? ये सवाल का जवाब पूछना है कि फ्राइडे में डे कितना फ्राई होता है। कहता बेहुदा सवाल, बदतमीज। इस सवाल को यही रफा दफा करते हैं। अगला सवाल पूरे 50 लाख रुपए के लिए पूजा से। अरे लेकिन ये तो एक्सपर्ट है, इनसे क्यों पूछे हो? लेकिन सुंदर तो हैं। बोलिए। पूजा, आपका सवाल ये है कि if this is this and what is this, then what is this? ऑप्शंस तो दीजिए। मैं आपको हिंदी में समझाना चाहता हूँ। हाँ। अपने दर्शकों को भी। मतलब ये कि अगर वो है और क्या क्या है तो वो क्या है। फैंटास्टिक।
ये है क्या है तो ये क्या है? If this is this, then what is this? Then this is what is happening? I am also आपके- trying to figure out what is happening. No, आपके ऑप्शन है ऑप्शन ए, this is this. ऑप्शन बी, this is that. ऑप्शन सी, this is it. या फिर ऑप्शन डी, this is. क्या? Superb. बहुत ही डिफिकल्ट सवाल है. I think कि I would like to use a lifeline, phone a friend. You can take my number, you can call me. आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ. हाँ. इस सवाल में मैं एक श्लोक पढ़ूंगा और आपको उसका मतलब बताना है. श्लोक है यवनम धननम संपदनम प्रधनम. यवनम धननम. ये कौन बदतमीज के बच्चे नहीं, मेरे से नहीं पढ़ा जा रहा, कौन पढ़ेगा? आप दोनों से एक सवाल. जी. सिद्धू जी, मैं कहाँ से? किनके हैं? इनके, हमारे या आपके? सवाल का जवाब देखिए. ये सवाल है कितने रुपया का? इसका रुपया कोई नहीं मिलेगा, लेकिन देश का मीडिया आपका आभारी रहेगा. Super. अगला सवाल 1 करोड़ रुपए के लिए आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पे ये रहा. गरम गरम तवे पे बैठने से किस तरह की आवाज आती है? इस ऑप्शन बी आए, ऑप्शन सी उई मां, या ऑप्शन डी हाय मैं जल गई. Superb है यार. चुनना पड़ेगा. मुझे तो सब अच्छे लगे. You're liking our option. I'm liking the way you do it. Lovely. You want me to put my bum on tawa? I want real reaction. My bum will become burger. Sometimes I always laugh on my joke. इस सवाल के जवाब की सत्यता की जांच करेंगे. गरम तवा लेके आ जाए. बैठिए. हम पहले कभी गरम तवा पे बैठे नहीं हैं. हमको एक्सपीरियंस नहीं है. अब जैसा आएगा वैसा आएगा. बैठिए. एक्सपर्ट तो हम ही हैं. अब क्या करें, हमको बैठना ही होगा. एक्सपर्ट नहीं बैठेगा तो और कौन बैठेगा? सीधे से जवाब का तो पता नहीं, लेकिन इतना पता चल गया कि बाकी का प्रोग्राम रिंकू भाभी खड़े होके ये तो बहुत ज्यादा गरम है. अगला सवाल जमीन और मोहनजोदारो से जुड़ा हुआ. ऋतिक जी, ये सवाल हमारा आपसे है. ये बताइए कि 1 मिनट में कितने घड़े बनते हैं? आपके ऑप्शन है ए, जितने मेरे मुंह में दांत. ऑप्शन बी, जितनी लड़कियां सिद्धू जी के पीछे बैठी हैं. ऑप्शन सी, जितने आसमान में तारे. ऑप्शन डी, जितने सवाल के ऑप्शन आई डोंट नो. अरे इसमें क्या है? हाथ कंगन को आरसी किया, पढ़े लिखे को फारसी किया और साड़ी पहनने वाले को बनारसी किया. हम अभी बना के दिखा देते हैं. तो रिंकू भाभी हमें बताएंगे कि 1 मिनट में कितने घड़े बन सकते हैं. हम चाहते हैं कि जो मोहनजोदाड़ो में इतना बड़ा हीरो का रोल किया है वो हमारा साथ दे. आ जाइए, फिर घड़ा बना जल्दी जल्दी बन जाएगा, वरना बहुत टाइम लग जाता है. Let's do it. हम घड़ा बनाएंगे. आप आओ, आइए, हमारे पापा से सीख के आए हैं. आइए बाबा जी के आइए आइए साथ बैठूं. बैठिए. ऋतिक रोशन घड़े बना रहे. अब
बन रहा है कुछ तो बन रहा है। क्या बन रहा है पता नहीं। हमारी पोजीशन ठीक नहीं है। ऐ, क्या कर रहे हैं यार? अभी पकड़िए जरा। एक भी घड़ा नहीं बना। एक मिनट में भैंस की पोटी बना के चली गई। तो इसी के साथ जोरदार तालियां से शुक्रिया अदा करता हूं ऋतिक रोशन, आशुतोष और पूजा का। सिटी केवल आपसे समाप्ति की घोषणा करता है।